तो पहले इसको ओपन करो, ये दो नॉट, और ऐसे इधर खींचो, और ये जो एरो दिख रहे हो इसको एक बार ऐसे मोड़ना है, और उससे पहले रैम चिप को निकाल देता हूँ, नहीं तो ये खराब भी हो सकता है। और एक बार ऐसे घुमा के फिर ऊपर एक बार खींचना है, ऐसे जैसे मैं खींच रहा हूँ, सेम तरीके से। देखो पूरे नीचे से ओपन हो रहा है। खुल गया है, और हमारा जो काम है इधर थर्मल पेस्ट लगाना है और इधर थोड़ा लगाना है। देखो इधर थर्मल पेस्ट लगा दिया हूँ, और मैं एक ऑनलाइन से खरीदा हूँ, आप भी जाओ तो अच्छे क्वालिटी में खरीदो। और देखो इधर भी थोड़ा लगाना है प्रोसेसर के ऊपर थर्मल पेस्ट लगा के, और ये ऐसे थोड़ी दबा के और ये उल्टा दिख से घुमाना है, जैसे खुलने के समय घुमा था उस पर विपरीत, और ये अच्छे से घुमा के देखना कि ये थोड़ी भी हिलता डुलता तो आपका प्रोसेसर गर्म हो सकता है, तो एक बार चेक कर लेना कि एकदम भी नहीं हिल रहा है। हमारा जो रैम चिप था वो ऐसे लगा देना, हो गया, और इसके ऊपर ऐसे लगा देंगे। वीडियो अच्छा हो तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे भी एक बार दबा देना, क्योंकि सबसे पहले वीडियो आपके पास पहुंचे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।